ये अब मैं आपको अपने लव बर्ड की परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। ये देखें, ये फीमेल निकली है भाई, एक एग है अंदर, 12 लाइन पे है। ये मेरा अल्बाइनो रेड है, इसका पेयर है। ये मेल बैठा हुआ बाहर, मेल रेडिस है और फीमेल रेडिस स्प्लिट है। ये फीमेल है और माशाल्लाह इसके 2 एग हैं और पहले इसके बच्चे मैंने फेरे हुए हैं, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये पेस्टल की फ़ीमेल है और वायलेट का मेल है। इसके भी मैं परफॉर्मेंस दिखाता हूँ आपको। ये है जी, एक इसका वॉलेट का पीस है। अल्बाइनो का एक बच्चा मैंने उसका फेरा हुआ है और ब्लैक मार्क्स है। ये इनमें से इसी पेयर में से दोनों बच्चे निकले हैं और ये